हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल इंजीनियरिंग गुरुजी में। आज के इस वीडियो में हम लोग पंप का अबनॉर्मल साउंड का प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना सीखेंगे कि किस तरह से प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया जाता है। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। चैनल का मेंबरशिप अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं। पंप असेंबली का, कंप्रेसर असेंबली का, अलाइनमेंट का, तो सारा ये सब वीडियो देखना है तो अभी तुरंत जाकर मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। और मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कर दीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये एक सेंट्रीफ्यूगल पंप है, तो इसका हम लोग अबनॉर्मल साउंड का आइडेंटिफिकेशन करना सीखेंगे, किस तरह से आइडेंटिफाई किया जाता। सोचिए ये अभी प्रॉब्लम कर रहा था, अबनॉर्मल साउंड कर रहा था, तो सबसे पहले हम लोग को क्या चेक करना है, स्पाइडर चेक करना है कि स्पाइडर डैमेज तो नहीं हो गया है। दोस्तों, अगर इसका स्पाइडर डैमेज होता तो इसका कपलिंग का मेटल टू मेटल टच करता, और जिसका वजह से अबनॉर्मल साउंड बहुत ज़्यादा आ सकता था। तो आप लोगों को सबसे पहले जब भी कभी भी आपको बोला जाए कि इस पंप में अबनॉर्मल साउंड हो रहा है, तो सबसे पहले उसका स्पाइडर को चेक कीजिए, उसके कपलिंग को चेक कीजिए कि उसका स्पाइडर वगैरह सही है कि नहीं। अगर पिन बूस कपलिंग है तो बूस वगैरह सही है या नहीं। सीधा खोल नहीं देना है आप लोगों को पंप को आके। ठीक है दोस्तों, कभी भी कहीं पे भी आप जाते हैं, सोचिए बड़े डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो वो सीधा आपका ऑपरेशन नहीं कर देता दोस्तों, वो एक्सरे करेगा, अल्ट्रासाउंड करेगा। तो आप भी एक मशीन के डॉक्टर ही हैं, सोचिए अपने आप को। तो आपको इसका अल्ट्रासाउंड और एक्सरे खुद से करना पड़ेगा, सीधा पंप को नहीं खोल देना है। दूसरा, हम लोग को क्या चेक करना है, इसका लुब्रिकेशन ऑयल है या नहीं। लुब्रिकेशन ऑयल वगैरह सब अगर सही है तभी पंप को बाहर निकालना है, और उसके इम्पेलर को पहले चेक करना है, कहीं इम्पेलर तो लूज नहीं हुआ। अगर इम्पेलर सही है तब आपको नॉन ड्राइव साइड और ड्राइव साइड का हॉजिंग को चेक करना है कि कहीं इसका बियरिंग ख़राब तो नहीं है। इस जगह से लुब्रिकेशन ऑयल टॉपअप किया जाता है। तो पंप खोलने से पहले आपको लुब्रिकेशन ऑयल और स्पाइडर, ये दो चीज़ को चेक करना है दोस्तों। हो सकता है यही डैमेज हो और आपने पंप को पूरा खोल दिया। इस जगह से लुब्रिकेशन टॉपअप किया जाता है। साइड में लेवल देखने के लिए दिया हुआ रहता है, तो उस लेवल को देख सकते हैं। तभी आपको ड्राइव और नॉन ड्राइव साइड का बेयरिंग को खोलना है, अगर इसका लेवल भी डाउन रहे। अगर लेवल इसका डाउन है तो आपको पहले टॉपअप करना है। स्पाइडर डैमेज है तो पहले आपको स्पाइडर लगाकर पंप को चालू करना है। अगर ये दोनों प्रॉब्लम ठीक करने के बाद भी पंप में अब नॉर्मल साउंड आ रहा है, तभी आपको इसका इम्पेलर को चेक करना पड़ेगा। कहीं इम्पेलर जाके इम्पेलर रिंग में तो टच नहीं कर रहा, वेयर प्लेट में तो टच नहीं कर रहा। ठीक है, अगर वहाँ पे सब सही है, इम्पेलर भी टाइट है, वेयर प्लेट भी टाइट है, इम्पेलर रिंग भी टाइट है, तब आपको बेयरिंग को डिसमेंटल करना है। उससे पहले आपको पंप को पूरा डिसमेंटल नहीं करना है जब तक आपने इम्पेलर का नट को चेक नहीं किया कि इम्पेलर टाइट है या नहीं है। जब ये बोल्ट को खोलिएगा तो ये अलग हो जाता है और आपको इम्पेलर आसानी से दिख जाएगा। जब तक उसको नहीं खोल के चेक कीजिएगा इम्पेलर को, तब तक हॉजिंग को मत खोलिए दोस्तों। बेयरिंग को चेक करने का भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हो सकता है इम्पेलर लूज हो, इम्पेलर को आपने टाइट कर दिया, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो सबसे पहले आपको आना है, कभी भी आपको प्रॉब्लम दिया जाए कि इस पंप में बहुत ज़्यादा अबनॉर्मल साउंड हो रहा आपके प्लांट में, तो उसको पहले आकर अपने से एक बार प्रैक्टिकल चालू कीजिए। उसके स्पाइडर को चेक कीजिए, स्पाइडर कहीं से डैमेज तो नहीं हुआ, कपलिंग का मेटल टू मेटल तो टच नहीं कर रहा। अगर टच कर रहा तो सबसे पहले आपको स्पाइडर को रिप्लेस करना है, और स्पाइडर को रिप्लेस करके चेक करना है फिर से दोबारा चालू करके कि साउंड अबनॉर्मल साउंड जो था वो ठीक तो नहीं हो गया। अगर स्पाइडर डैमेज नहीं है, स्पाइडर ठीक है, तो लुब्रिकेशन ऑयल को चेक करना है, या लुब्रिकेशन के लिए ग्रीस अगर है तो ग्रीस को चेक करना है, कहीं ग्रीस सूख तो नहीं गया, लुब्रिकेशन ऑयल का लेवल डाउन तो नहीं हो गया है। ये सारा चीज़ आपको पहले चेक करना है। अगर यहाँ पे भी आपको सब कुछ सही मिले तभी आपका पंप का केसिंग को खोलना है, और खोलने के बाद पंप को तब भी पूरा डिसमेंटल नहीं करना है। सबसे पहले आपको इम्पेलर को चेक करना है, कहीं इम्पेलर जाके केसिंग में टच तो नहीं कर रहा था, जिसका वजह से अबनॉर्मल साउंड हो रहा है। हो सकता है केसिंग में जाकर टच करता हो इम्पेलर। इसका वेयर प्लेट होता है, वेयर प्लेट लूज हो गया हो, उसका स्क्रू वगैरह डैमेज हो जाते हैं बहुत बार यहाँ पे। तो अगर वेयर प्लेट भी डैमेज होगा तब भी आपका इम्पेलर में टच करेगा,
और बहुत ज़्यादा अबनॉर्मल साउंड होगा दोस्तों। अगर वहाँ पे भी आपको सब कुछ सही मिले तभी आपको बेयरिंग चेक करना है। ये चीज़ को आप लोगों को हमेशा ध्यान देना है कि सबसे पहले हमको स्पाइडर को चेक करना है। स्पाइडर अगर सही है, कपलिंग में टच नहीं कर रहा है, तो हम लोग को लुब्रिकेशन ऑयल को चेक करना पड़ेगा। लुब्रिकेशन ऑयल है तो लुब्रिकेशन ऑयल, लुब्रिकेशन के लिए ग्रीस है तो लुब्रिकेशन ग्रीस को आपको चेक करना है, कहीं सूख तो नहीं गया है, लेवल कम तो नहीं हो गया है। अगर वहाँ पे भी आपको सब कुछ सही मिले तब आप लोगों को पंप के केसिंग को खोलना है। केसिंग को खोलने के बाद इम्पेलर को चेक करना है, इम्पेलर के नट को चेक करना है, इम्पेलर रिंग को चेक करना है, वेयर प्लेट को चेक करना है। वो अगर आप लोगों को सब कुछ सही मिले तभी आपको बेयरिंग पे हाथ लगाना है। अगर इम्पेलर आपको लूज मिले तो इम्पेलर को टाइट कर दीजिएगा, वेयर प्लेट लूज मिले तो वेयर प्लेट को टाइट कर दीजिएगा। जो इक्विपमेंट का प्रॉब्लम है साउंड का वो सॉल्व हो जाएगा। अगर वो लूज ना मिले आपको तभी आप बेयरिंग को चेक कर सकते हैं। हो सकता है उस पर एक्सल प्ले हो गया हो, बेयरिंग में हो सकता है हॉजिंग जो है वो डैमेज हो गया हो। बहुत बार बेयरिंग हीट होने के कारण ड्राई चल जाता है तो हॉजिंग जहाँ पे आउटर को लॉक किया जाता है इस जगह पे वो क्या होता है, हॉजिंग कट जाता है और बेयरिंग हो जाता है, बेयरिंग का आउटर लूज। बेयरिंग का आउटर भी लूज हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा। लुब्रिकेशन ऑयल नहीं होने के कारण भी बेयरिंग बहुत बार हीट हो जाता है और हीट होने के कारण हॉजिंग को डैमेज कर देता है। हॉजिंग का जो आउटर को लॉक करना चाहिए हॉजिंग में जाकर वो लॉक नहीं हो पाता है और हॉजिंग कट जाता है, बेयरिंग वहाँ पे लूज हो जाता है। तो उस कंडीशन में आप लोगों को हॉजिंग को रिप्लेस करना है। अगर हॉजिंग आप लोगों के पास तुरंत के लिए नहीं है तो सीम लगाकर बेयरिंग को लगाना है, या तो सेंटर पंच से पंचिंग करके बेयरिंग को लगाया जाता है, बट वो टेम्पररी है, वो सही प्रोसेस नहीं है। जब तक हॉजिंग नहीं आता है तब तक के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हॉजिंग में पंच मारकर यूज कर सकते हैं। हो सकता है बेयरिंग के आउटर पे सीम डालकर आप बेयरिंग को इंस्टॉल कर सकते हैं, बट वो टेम्पररी प्रोसेस है दोस्तों, आपको हॉजिंग को रिप्लेस करना ही होगा। तो ये सारा प्रोसेस होता है। जिस तरह से एक डॉक्टर आपका इलाज करने के लिए अल्ट्रासाउंड, एक्सरे वगैरह करता है, तो उसी तरह से आपको कोई भी इक्विपमेंट को खोलने से पहले उसको पूरा जांच लेना है। ऐसे ही जाके पंप को नहीं खोल देना है, उससे इक्विपमेंट को आप डैमेज कर दोगे। हो सकता है नया बेयरिंग को आप रिप्लेस कर दो, नया इम्पेलर को आप रिप्लेस कर दो। तो सबसे पहले प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने सीखना है और स्टेप बाय स्टेप जाना है। स्पाइडर चेक करना है, लुब्रिकेशन ऑयल चेक करना है, लुब्रिकेशन ग्रीस चेक करना है, तब इम्पेलर चेक करना है, इम्पेलर रिंग चेक करना है, उसके बाद ही हॉजिंग पे आना है। पहले ही खोल के और हॉजिंग वगैरह नहीं चेक कर लेना है दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया है और चैनल में नए हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और चैनल का मेंबरशिप नहीं लिए हैं तो अभी तुरंत जाकर मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कर दीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।